दोस्तों मेरा नाम है जवाद अहमद और आप लोग देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। सो गाइस देखिए बैक विद न्यू वीडियो। और हमारे आज की वीडियो के अंदर हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो है यार इन्फिनिक्स। वो है यार हम लोग दाल पकाने का दूसरा पार्ट लेकर आए हैं। नई डिवाइस लेकर आए हैं तो उसी के मुंह में आ रहा बार पर इन्फिनिक्स इन्फिनिक्स होते हैं। अच्छा तो यार आपके भाई ने इन्फिनिक्स होते हैं भी ले लिया, उससे वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा है। इसको नाइट का वक्त है इसलिए थोड़ा सा आप लोगों का अच्छा कैमरा नहीं लग रहा होगा, बट डे टाइम की यार काफ़ी अच्छी वीडियोज आती है। अच्छा तो अभी इसके ऊपर जो टॉपिक था हमारा, हाँ दाल पकाने वाले हैं हम। तो पार्ट 1 हो चुका है, अगर आप लोगों ने देखा चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है तो जाकर देख सकते हैं। शुरू करते हैं यार पार्ट 2। वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में लगे बेल के आइकन को दबाइएगा। उसको अगर इन फ्यूचर में जो भी वीडियो डालूंगा उसको नोटिफिकेशन आप लोगों को आपके मोबाइल पर बकायदे से मिलता रहेगा। तो बिना वक्त देखे अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। कितने मिनट देना हो? ठीक 10 मिनट। हुआ है मैं आने वाला है मशरूम है। मैंने कहते बाद नाल आवे आ रही हूं नहीं बस पानी पानी से आ जा रहा है। कितने मिनट की हो गई है भाई? 10 मिनट करें 12 मिनट का वीडियो होगा तो नहीं होगा। कितने मिनट की करनी है? 12 मिनट का नहीं होगा तो अच्छा थोड़े कर दियो।